हम लोग ना हाईवे को क्रॉस कर रहे हैं। हम लोग उधर से आए नीचे से और हाईवे को क्रॉस करके अभी हम जाना है अभी उधर। और मंदिर यहाँ से दिख रहा है और अभी चढ़ाई बाकी है भाई, अभी चढ़ाई कंप्लीट नहीं हुआ है। अभी ये देख रहे हो ऐसे चढ़ना है जैसे हम लोग वहाँ पे चढ़ रहे थे, ऐसे ही चढ़ना है। अभी काफ़ी टफ है। दूर से तो बहुत वो दिखता है कि मतलब आसान है, दूर से लग रहा था बहुत पास है, लेकिन जब पास आओ ना तो ऐसा लग रहा था कि है टफ है। और अभी जाना है वहाँ पे, दिखाऊंगा कि क्या है।